शदीद किस्म की खांसी सिवियर को एक अहम इलामत है जो उमूमन सांस की नाली या फेफड़ों की किसी बीमारी की तरफ इशारा करती है। उसकी आम वजूहात में गले या सांस की नाली का इन्फेक्शन, वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन, एलर्जी, धवां, गर्दो गुबार और ठंडी एशिया का ज्यादा इस्तेमाल शामिल हैं। बाद औकात ये बीमारियों जैसे ब्रोंकाइटिस, नमूनिया, पिन्यूमोनिया, दमा, एस्थमा, टीबी, ट्यूबरक्यूलोसिस या फेफड़ों के इन्फेक्शन की अलामत भी हो सकती है। शदीद खांसी के साथ अक्सर बलगम, स्पूटुम। पहला या सब्ज रंग का हो सकता है, जो इन्फेक्शन की शिद्दत को जाहिर करता है। शदीद खांसी के दौरान मरीज को सीने में दर्द भी महसूस हो सकता है, खास तौर पर सीने के दरमियान, पसलियों के अर्दागर्द या फेफड़ों के ऊपर वाले हिस्से में। मुसलसल खांसी की वजह से सांस की नाली में सोजिश पैदा हो जाती है, जिससे सीने में जलन, भारीपन और दर्द महसूस हो सकता है। बाद मरीजों में सांस लेने में दुश्वारी, सीने में घरघराहट, वीजिंग, बुखार और जिस्मानी कमजोरी भी पाई जाती है। अगर खांसी ज्यादा उर्सा तक जारी रहे, खून आलूद बलगमाए या सीने का दर्द ज्यादा हो तो फौरी तौर पर तभी मुआयना करवाना जरूरी होता है, ताकि असल बीमारी की तशखीस करके मुनासिब इलाज शुरू किया जा सके।